इस बंदे ने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा कि मिस्टर बीस्ट को सिर्फ सब्सक्राइब करने के बदले में इसको डिज्नीलैंड घूमने का मौका मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। दरअसल मिस्टर बीस्ट किसी भी रैंडम इंसान से पूछ रहा था क्या तुमने सब्सक्राइब किया, जिस पे ये बंदा तो बोलता है नहीं किया हूं। और उसके बाद मिस्टर बीस्ट इस बंदे के पास आता है जिससे पूछता है क्या तुमने सब्सक्राइब किया है, तो ये बंदा कहता है कि हाँ मैंने सब्सक्राइब किया मिस्टर बीस्ट को। इससे मिस्टर बीस्ट कहता है ठीक है तुम्हारा मोबाइल में मेरा चैनल लिखा होगा सब्सक्राइब किया है। और ये बंदे ने सच में सब्सक्राइब करके रखा था मिस्टर बीस्ट को। और उसके बाद मिस्टर बीस्ट से पूछता है कि तुम्हारे लाइफ का ड्रीम क्या है, जिस पे ये बंदा कहता है कि मुझे डिज्नीलैंड घूमने जाना है। और फिर मिस्टर बीस्ट उसे अपने घर ले जाके पूरे 5 लाख रुपए दे देता है, जिसको लेके ये बंदा पहुंच जाता है डिज्नीलैंड और फिर वहाँ पे 7 दिन रहता है, जिसमें खाना पीना रहना हर एक चीज करता है। इसलिए मैं कहता हूँ कि सब्सक्राइब